six engines across the world celebrate the trip of Good Over Eagle with beautiful rituals such as festive lights, firework, sweet delicacies, and family gathering. We delve into Diwali story, history, and tradition to find out how Diwali is celebrated and how you can take part in the magical festivities. What is the story behind Diwali? In one of the main stories in Hindu mythology is that Diwali marks the day Lord Rama, his wife Sita Devi, and brother Lakshmana returned to their homeland after 14 years in exile. Villager lit a path for Rama, who had defeated the demon king Ravana. Reenactment of the story are part of celebration in some region. Another Diwali story in Hindu mythology is that Diwali marks the day Lord Krishna defeated the demon Narakasura and freed the people of his kingdom. After he slayed the demon, Lord Krishna declared it a day of festivities. In some parts of India, people burn effigies of the demon in both stories as part of celebration. People also celebrate the Hindu goddess Lakshmi during Diwali as the goddess of prosperity, wealth, and fertility. The Diwali story says that she chose Lord Vishnu as one of Hinduism's most important deities to be her husband on the night of Diwali. In other cultures, Diwali coincides with harvest and New Year celebration. No matter which Diwali story you celebrate, it's always a day of new beginning and light over darkness. The 5-day long festival originated in the Indian subcontinent and is likely a fusion of harvest festival in ancient India. It is mentioned in the Sanskrit texts such as the Padma Puran and the Skanda Puran, both of which were completed in the second half of 1st millennium CE. The Diyas lamps are mentioned in Skanda Kishore Puran as symbolizing the parts of sun, describing it as Emperor Harsha refers to Deepavali in the 7th century Sanskrit play Nagananda as Deep Pradipadotsava, where lamps were lit and newly engaged brides and grooms received gift. Rajsikra referred to Deepavali as Deep Malika in the 9th century Kavya Mimamsa, wherein he mentioned the tradition of houses being whitewashed and oil lamps decorated homes, streets and market in the nights. Diwali also described numerous travelers from outside India in the manner of on India. The Persian traveler and historian Al-Biruni wrote of Deepavali being celebrated by Hindu on the day of the new moon in the month of Kartik. Islamic historian of the Delhi Sultanate and the Mughal Empire era also mentioned Diwali and other Hindu festivals. A few days, notably the Mughal Emperor Akbar welcomed and participated in the festivities, whereas others banned such festivals as Diwali and Holi as Aurangzeb did in 1665. Thank you. And 3, 2, 1. ये कहानी है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की, जिन्होंने अपने पिता के एक वचन के खातिर 14 साल का वनवास स्वीकार किया।
Sorry.
दिवाली खुशियों का त्योहार है। यहाँ हिंदू
राजू भाई हैप्पी दिवाली। राजू भाई दिवाली तो खुशियों का त्योहार है, आप रो क्यों रहे हो? पिछले साल तो आया श्रीन पूरा परिवार खत्म हो गया था मेरा, कोई नहीं भाई जिसके साथ दिवाली मना सकूं। अरे राजू भाई मैं भी आपके भाई जैसा हूँ, चलो मैं मना लेता हूँ आपके साथ दिवाली। ठीक है यार भाई आ जाओ। अरे पापा आइयो दिवाली मन रही है यहाँ पर। चटा फटा चटा फटा पटाखे बजा रहे हो, शर्म करो यार भाई, मुसलमान होकर दिवाली मना रहे हो। पापा आइयो, वो राजू भाई का इस दुनिया में कोई नहीं है ना, तो मैं इनके साथ धोखे दिवाली बनाएगा, जो काम हमने नहीं किया वो तू करेगा। दूर से कह दो हिंदू मुस्लिम भाई भाई हैप्पी दिवाली। चलो चलो आ जाओ। अदनान भाई हिंदू मुस्लिम भाई भाई कहने से कुछ नहीं होता, कभी कभी हमें करके भी दिखाना चाहिए। और अगर हमारे हिंदू भाई को हमारी जरूरत हो तो दुनियादारी की सारी बातों को भूल कर हमें उनकी खुशियों में शामिल हो जाना चाहिए, तब महसूस होगा हिंदू मुस्लिम भाई भाई। सही कहते हो भाई। पापा हैप्पी दिवाली मेरे भाइयों। कुछ लोग बम और फटाके इस तरीके से फोड़ते हैं जिनसे उन्हें नुकसान भी हो सकता है। अब इन भाई साहब को ही देख लीजिए, मस्ती महंगी पड़ गई। अरे बच्चे ये क्या जला रहा है तू, इतना छोटा बम? अबे तो तू कौन सा बड़ा बम जलाने वाला है? अबे मैं ये वाला जलाने वाला हूँ। लोग हम ये जलाएंगे। रुक तो मैं ये वाला चलाऊंगा। अब अपना निकाल, ये देख आपको नहीं जलाएगा। रुको रुको तुम, आया मैं। ओ तो तू ये लेके आया है, तो बेटा हम क्या काम है? किताब है हड्डी में हम है और हम ही कबाब है, पागल नहीं है भैया हमारा दिमाग खराब है, हमारा दिमाग खराब है, हड्डी में हम है और हम ही कबाब है, पागल नहीं है भैया। दिवाली खुशियों का त्योहार है, इसे हमें खुशी से मनाना चाहिए। और इन भाई साहब ने तो हद ही कर दी, देखिए इन्हें जरा। एक ही तीन रात खुश की फटाका आताम फोड़ो, वो थे हमने हूतली बम तो था बताओ आताम को करके फोड़े। मंगुड़ा को हूतली बम में तेरा हूतला बगैर दी के हूतली के फूट के करू मुझे भी बहुत डर लग रहा है, मगर मैं तो इन पटाखों से चलकर
की बाल्टी या फर्स्ट एड बॉक्स साथ में रखे। दिवाली की खरीदी के दौरान 2 गज की दूरी जरूर रखे। कंट्रोल यार। हाँ भाई, बात तो तुम्हारी बिल्कुल सही है। कुछ लोग तो पूरी पूरी रात फटाके जलाते हैं, ये गलत बात है। फटाके जला पर कंट्रोल यार। और सबसे जरूरी चीज, श्री राम की तरह अच्छे संस्कारों को जीवन में उतारना है और हमें भी अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करना चाहिए। चलो हम सब मिलके एक गीत गाते हैं। श्रीमती मारिया बलसारा मैम, विद्यालय की प्रधान अध्यापिका श्रीमती हरजीत कौर मैम, यहाँ उपस्थित सभी
कक्षा प्रधान अध्यापक एवं मेरे प्यारे मित्रों, मैं भावना आठवीं कक्षा से आपके समक्ष दीपावली के विषय में कुछ बातें साझा करने जा रही हूँ। कृपया इसे ध्यान से सुनिए। भारत त्योहारों का देश है। यहाँ कई प्रकार के त्योहार पूरे साल आते ही रहते हैं, लेकिन दीपावली सबसे बड़े त्योहारों में से एक है। दीपावली का त्यौहार 5 दिनों तक चलने वाला सबसे बड़ा पर्व होता है। इस त्यौहार का बच्चों और बड़ों सबको पूरे साल इंतजार रहता है। कई दिनों पहले से ही इस उत्सव को मनाने की तैयारियां शुरू हो जाती है। इस दिन भगवान श्री राम, माता सीता और भ्राता लक्ष्मण 14 वर्ष का वनवास पूरा कर अपने घर अयोध्या लौटे थे। इतने सालों बाद घर लौटने की खुशी में अयोध्या वासियों ने दीप जलाकर उनका स्वागत किया था। तभी से दीपों का त्यौहार दीपावली मनाया जाने लगा है। यह त्यौहार कार्तिक मास की अमावस्या को मनाया जाता है। अमावस्या की अंधेरी रात लगभग असंख्य दीपों से जगमगाती रहती है। लगभग सभी धर्म के लोग यह त्यौहार मनाते हैं। कई दिनों पहले से ही घरों में साफ सफाई सजावट प्रारंभ हो जाते हैं। इस दिन पहनने के लिए नए कपड़े बनवाए जाते हैं, मिठाइयाँ बनाई जाती हैं। इस दिन लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है, इसीलिए उनके आगमन और स्वागत के लिए घरों को सजाया जाता है। यह त्यौहार 5 दिनों तक चलता है। धनतेरस से भाई दूज तक यह त्यौहार मनाया जाता है। धनतेरस के दिन व्यापारी अपने नए बही खाते बनाते हैं। अगले दिन नरक चौदस के दिन सूर्योदय से पूर्व स्नान करना अच्छा माना जाता है। अमावस्या यानी कि दीपावली का मुख्य दिन, इस दिन लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है। खीर बताशे का प्रसाद चढ़ाया जाता है, नए कपड़े पहने जाते हैं। घरों की, दुकानों की, बाजारों की सजावट दर्शनीय रहती है। सभी लोग एक दूसरे को गले लगाकर दीपावली की शुभकामनाएं देते हैं। अगला दिन परस्पर भेंट का दिन होता है। सभी लोग छोटे बड़े, अमीर गरीब का भेद भूलकर आपस में मिलजुल कर यह त्यौहार मनाते हैं। दीपावली का त्यौहार सभी के जीवन में खुशी प्रदान करता है, नया जीवन जीने का उत्साह प्रदान करता है। कुछ लोग इस दिन जुआ खेलते हैं, जो घर में समाज के लिए बड़ी ही बुरी बात है। हमें इस बुराई से बचना चाहिए, अर्थात इस बात का विशेष ख्याल रखना चाहिए कि हमारे किसी भी कार्य एवं व्यवहार से किसी को कोई दुख न पहुंचे, तभी ही दीपावली का त्यौहार मनाना सार्थक होगा। दीपावली के इस त्यौहार पे फटाके फोड़ने की ये बेफिजूल प्रथा के कारण विश्व भर में प्रदूषण का स्तर बढ़ता ही जा रहा है। इस देश का एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते यह हमारा कर्तव्य है कि हमें दीपावली पटाखे के साथ नहीं हंसी और हर्षोल्लास के साथ मनाना चाहिए, इस तरह से जिससे हमारे पर्यावरण और स्वास्थ्य को कोई नुकसान न पहुंचे। और पशु पक्षियों के लिए भी पटाखे नुकसानदायक होते हैं। पटाखों में बेरियम नाइट्रेट जैसे जहरीले तत्व होते हैं, जो स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं गैस की समस्याओं के साथ मिलकर अपनी रेडियोधर्मिता के कारण हमारे मांसपेशियों में कमजोरी भी पैदा कर सकते हैं। इसीलिए हमें दीपावली पटाखे के साथ नहीं, मिठाई, तोहफे, रंगोली और सबके साथ मिलजुल कर हंसी खुशी मनानी चाहिए। अंत में बस मैं 2 पंक्ति कहना चाहूंगी। पल पल से बनता है एहसास, एहसास से बनते हैं विश्वास, विश्वास से बनते हैं रिश्ते और रिश्ते से बनता है कोई खास। आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद। Oh, dude.
ਸੱਚੀ ਸਰਜਾ ਅਰੇ ਖਾਰ ਵੋ ਕਲਾਸੀ ਤੋਈ ਕੇ ਮਾਨ ਕੇ ਤੇ ਪਾਣੀ ਸਰ ਨਾਗ ਦੇ ਮਾਦਰੀਆਂ ਨੀ ਹਮੇ ਉਤਰੇ ਹਨ ਉਤਰੂ ਕੋਣੇ ਕਾਰ ਕੇ Thank you.
को चलाते
कैसे हो? बहुत बढ़िया भाई, दिवाली आ रही है। हाँ भाई, दिवाली आ रही है। पिछले साल मैंने बहुत सारे पटाखे जलाए थे, इस साल भी मेरे पापा 20,000 के पटाखे लाए हैं। 20,000 के पटाखे, चलो जलाते हैं और खुशियाँ मनाते हैं। और बड़ों के साथ के बिना पटाखे नहीं चलाने चाहिए। आओ मिलकर दिवाली मनाएं, पर पटाखों से प्रदूषण ना फैलाए। पटाखों से निकला धुआं हवा में फैला, इसी हवा को तुमने खींचा, अपनी सांस को इससे सींचा। इससे हवा में हुआ प्रदूषण, पर्यावरण का हुआ शोषण, अस्थमा जैसी जानलेवा बीमारियों को ना देना होता, आतिशबाजी से बच के रहना। हम हर साल कार्तिक मास की अमावस्या को यह त्योहार मनाते हैं।
हालांकि यह एक हिंदू त्यौहार है लेकिन इसे सभी धर्मों के लोग बड़ी हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। इस दिन हम देवी लक्ष्मी की पूजा करते हैं जो धन और समृद्धि की देवी है। इस दिन भगवान राम रावण का वध करने के बाद अपनी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ 14 वर्ष के वनवास के बाद अयोध्या में लौटे थे। दीपावली के दिन लोग अपने घरों दुकानों कार्यालयों की साफ सफाई करते हैं, दीपों की रोशनी फूल और रंगोली से अपना घर सजाते हैं। इस दिन आतिशबाजी की जाती है, आसमान रोशनी से जगमगा उठता है, इसलिए इसे रोशनी का त्योहार भी कहा जाता है। इस दिन लोग नए कपड़े खरीदते हैं, उपहार और मिठाइयां बांटते हैं। इस दिन मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि वह हमारे जीवन में सदा सुख और समृद्धि बनाए रखें। आइए इस दिन हम एक प्रण और करें कि हम अपने वातावरण को दीपों से प्रकाशित करेंगे, ना कि पटाखों से। अंत में आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद। I'm